यार गाइस सच बोल रहा हूँ, आज का मौसम बड़ा ही हसीन है यार, क्या बोलूँ यार, बताऊँ यार। आगे यार लुक देखिए यार, लुक गाड़ी तो भी। ये हमारा आ गया रॉयल एनफील्ड का, नीचे तो हमारा वो है रॉयल एनफील्ड का वो है। एक दिन बाइक यहीं से ले गए आई गाइस। ऊपर एक रेस्टोरेंट खुला हुआ है।